सब्सक्राइब करें एवरीथिंग इज पॉसिबल विद राकेश चैनल को और क्लिक करें इस बेल के आइकन पे ताकि आप देख पाएं हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। हेलो एंड वेलकम एवरीबॉडी, मैं राकेश आजा का फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल एवरीथिंग इज पॉसिबल में। आज मैं आप सबके लाया हूं फिर से एक और न्यू वीडियो। इस वीडियो में आप सबको दिखाने वाला हूं माय न्यू बाइक KTM RC 390। तो चलिए मैं आप सबको दिखाता हूं।